तो आज का रेसिपी मिर्ची वड़ा। भैया मैं भी खाऊंगा। ए हट हट बाजू हट। तो देखो ये राजस्थानी मिर्ची वड़ा नहीं है, वो बहुत अलग आता है। मैंने बहुत सिंपल बनाया है, सच्ची बता रहा है बहुत टेस्टी। तो सबसे पहले दो उबलेला टकला आलू, इसको अच्छे से मसलने का, और थोड़ा बहुत उबलेला मटर। अब इसमें 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच चाट मसाला, एकदम चुटकी भर हल्दी और आधा चम्मच सौंफ पाउडर। अभी स्वाद अनुसार नमक और धनिया को फेंक के मारने का। भैया मारो मत। अरे तेरे को तो फांसी भी लटके देना चाहिए। ये सबको अच्छे से मिलाने का। अयो फिर क्या, ये बिना तीखे वाला बड़ा वाला मिर्ची लेने का, इसमें सारा माल ठूसने का अच्छे से दबा दबा के। और तुमको ज्यादा खुजली तो तीखा वाला लो, मेरे को क्या। अभी बैटर के लिए 1 कप बेसन, वो तो थोड़ा नमक, चुटकी भर हल्दी, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच जैसा अजवाइन। देखो हींग नहीं होगा ना तो भी चलेगा, पर ये तो डालो। और आधा चम्मच बेकिंग